जय गुरुदेव, जय महाराज। दोस्तों नमस्कार, मैं दिनेश कैंची धाम में स्वागत करता हूँ। 22 जुलाई कैंची धाम दर्शन। देखिए मौसम बिल्कुल ख़राब हो रखा है, बादल लगे हैं, बारिश हो रही है और क्षिप्रा नदी जिसके जल को बाबा जी ने घी में तब्दील किया था। और ये मंदिर प्रांगण, बाबा जी साक्षात हनुमान जी, और किस कदर से तेज़ चमक रहा है बाबा जी के वहाँ पे आप देख सकते हैं। और सुबह के 5:30 बजे हैं और मैं अभी पहुँचा हूँ। मंदिर गेट खुला नहीं है दोस्तों, 6:30 बजे मंदिर गेट खुलेगा। 7:10 में आरती होगी, संध्या आरती 6:30 बजे। और आप भी आएँ, बाबा की कृपा लें और आने से पहले मौसम की जानकारी भी लें, क्योंकि बरसात लगी है और बरसात में कब बारिश होगी, कब क्या होगा